बात करेंगे चक्राता की, जहां बरसात लोगों के लिए आफत बनकर बरसी है। दो गांव के बीच एक अस्थायी पुल बना है जो पानी के तेज बहाव के चलते टूट गया, जिससे ग्रामीणों को काफी परेशानी उठानी पड़ रही है। ऐसे में दोनों गांव के 40 परिवार भूखे जो कि प्रभावित हुए हैं। साथ ही ग्रामीण 9 किलोमीटर की अतिरिक्त दूरी तय करके मुख्य सड़क पर पहुंच रहे हैं। इससे ज्यादा जो स्कूली छात्र हैं उनको खास तौर पर परेशानी उठानी पड़ रही है। चलते पुल टूटा है और पुल टूटने के बाद लोग अतिरिक्त दूरी तय करके, करीब 9 किलोमीटर की अतिरिक्त दूरी तय करके लोग जो है एक और से दूसरी ओर जा रहे हैं। परेशानी यहाँ भी लोगों को बरसात के चलते उठानी पड़ रही है। तो चक्राता की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। चक्राता का ये मामला है। बरसात के चलते जो पुल टूटा है उससे दो गांव के करीब 40 परिवार प्रभावित हुए हैं, परेशान हुए हैं। स्कूली बच्चे जो हैं, स्कूली छात्र जो हैं, उनको खास तौर पर रोजाना परेशानी उठानी पड़ रही है।